घर जाके सबसे पहले बेल्ट छुपा कर रख दूंगा। अले पापा गेट खोलो ना, क्या हुआ? तू मेरी औलाद नहीं हो सकता, समझा? पापा मैं अब से पलाई कर लूंगा, खोल दो ना तब देख लें। सारे पैसे आग लगा रहा है मेरे। अले पापा पापा गेट खोल दो पापा। पूरे रिश्तेदारी में मेरी नाक कटा दी तूने। पापा मैं अब से पलाई कर लूंगा पापा। आज से तेरा फोन चलाना बंद। खोल दो प्लीज पापा। बाहर खेलना बंद। पापा सब कुछ बंद। पापा नहीं पापा।